इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं क्यूब फाइंड कैसे करते हैं। किसी भी नंबर का क्यूब फाइंड करना बहुत इजी होता है, कुछ स्टेप्स हमको पता होने चाहिए। सबसे पहले आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि क्यूब्स फाइंड करना है जिसका स्टार्टिंग पॉइंट, जिसका जो भी स्टार्टिंग पॉइंट है वो वन, जो नंबर वन से स्टार्ट होता है, वन से जो भी स्टार्ट होने वाला नंबर, फॉर एग्जांपल हो गया 11, 11 का हमको क्यूब फाइंड करना है। कैसे फाइंड करेंगे? हमेशा जब भी ऐसे नंबर आते हैं जो नंबर वन से स्टार्ट होता है उसके फाइंड करने के लिए 4 स्टेप्स बनाने हैं हमको। 11 में वन और वन ले लो, फिर जो वन है वन का डबल ले लो, वन का स्क्वायर हो गया वन और वन का क्यूब हो गया वन। फर्स्ट वाले और लास्ट वाले को छोड़ दो, वन का डबल हो गया वन, वन का डबल टू, वन का डबल टू, इन सबको ऐड कर दो, वन का वन हो गया, वन प्लस टू 3 हो गया, वन प्लस टू 3 हो गया और वन का वन हो गया। ये हमारा आंसर हो गया। उसी तरीके से मान लो हमको 12 का निकालना है, 12 का क्यूब लगाना है। 4 स्टेप बना देंगे, 1 2 3 4, देन 1 एंड 2 12 आ गया। 2 का जो स्क्वायर लगाएंगे, 2 का स्क्वायर हो गया 4 और 2 का क्यूब हो गया 8। फर्स्ट वाले और लास्ट वाले को छोड़ दो, बचा गया 4 का डबल हो गया 8 और 2 का डबल हो गया 4। इन सबको हम ऐड कर देंगे, 8 का 8 हो गया, 4 प्लस 8 12 का 2 कैरी लग गई 1, देन 4 प्लस 2 6 और 1 7 का 7 एंड 1 का 1 एज इट इज आएगा। ये हमारा आंसर हो गया। अगर ये कंसेप्ट आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया है तो 13 का जो स्क्वायर, 13 का जो क्यूब है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिएगा। राधे राधे।